आईडी लेकर आओ। फोनेक्स आपको दे रहे फाइनेंस करवाने पे इतनी अमेजिंग डील, क्योंकि अगर आपको भी चाहिए किसी भी ब्रांड की फुली ऑटोमेटिक मशीन सिर्फ 15,000 रुपए में, मात्र 15,000 रुपए में आपको फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन मिल रही है, जिसमें चल रहा है काफी सारे ओल्ड एक्सचेंज। भारत का सबसे बड़ा एक्सचेंज ऑफर चल रहा है फोनेक्स पे। आप कोई भी टूटी फूटी मशीन लेकर आओ और नहीं लेके जा सकते हो, वो भी ब्रांडेड मशीन, मात्र 15,000 रुपए में। आप लुक कर सकते हो वॉशिंग मशीन कितनी प्रीमियम लग रही है और काफी अच्छे फीचर्स के साथ कंप्लीट 2 इयर्स की वारंटी, साथ में 10 साल की मोटर की वारंटी इसमें आपको मिलने वाली है और 0 डाउन पेमेंट पे फाइनेंस भी करवा के देंगे। साथ ही आपको ऑफर्स की बारिश होने वाली है। आप देख सकते हो ये जितने भी गिफ्ट हैं 5 से 6 गिफ्ट आपको बिल्कुल एक वॉशिंग मशीन पे फ्री मिलेंगे और चैनल को फॉलो करके आने पे यूबॉन का ब्रांडेड स्पीकर भी आपको मिलने वाला है, सिर्फ फॉलो करके आने पे। तो जल्दी से विजिट करो अगर आपको भी चाहिए अमेजिंग डील। A10 A मेन कंचावला रोड पे।